ड्राई कफ में कौन सा कफ सिरप देते हैं और वेट कफ में कौन सा कफ सिरप देते हैं, आइए जानते हैं 30 सेकंड में। ड्राई कफ यानी कि सेप्टम नहीं बन रहा है तो इसमें अपन देंगे कफ सप्रेजेंट यानी कि एंटी टिश्यू ड्रग, जिसमें सबसे पहले नंबर पर आता है डेक्स्ट्रोमेथार्फेन, और इसके साथ देंगे क्लोरफेंटामिन मेलेट जो कि एक एंटाहिस्टामिन ड्रग है जो आपके रनी नोज और स्नीजिंग को कंट्रोल करेगा। और इसके साथ में देंगे अपन फिनाइलफेरिन जो कि एक नजल ब्लॉकेज को ठीक करेगा। और वेट कफ यानी कि इसमें म्यूकस और सेप्टम दोनों बनते हैं तो इसमें अपन देंगे सबसे कॉमन ड्रग ब्रोमोहेक्सिन, एम्ब्रोक्सोल और क्लोफेनेंसिन। और इसके साथ देंगे अपन लेवोसाल्बुटामोल जो आपके कफ को बहुत ही इजीली सही कर देगा और खांसी को ठीक कर देगा। और ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए फॉलो करें। धन्यवाद।